हेलो दोस्तों, कैसे हो? आपका स्वागत है तिरपान स्टडी सेंटर में। आज जो हम करने जा रहे हैं ज्योग्राफी के चैप्टर, यानी ज्योग्राफी जो भूगोल है, ये अत्यंत महत्वपूर्ण चैप्टर होने वाला है, क्योंकि इसमें हम भूगोल के विषय में बहुत ही विस्तार पूर्वक चर्चा करेंगे। चलिए देखते हैं हमारा आज टॉपिक क्या है। सेडिमेंटरी रॉक, देयर इज अ मोस्ट इंपॉर्टेंट, दिस इज अ रॉक आर फॉर्मिंग बाय द सक्सेसिव टू द डिपोजिशन ऑफ सेडिमेंट्स। दिस सेडिमेंट इज मे बी अ डेवेस इज ऑर्डर्ड फ्रॉम एनी इज अ प्रीवियसली एक्साइडिंग रॉक एंड विच may be ignored as rock. The metamorphic and all sedimentary rock is a sedimentary rocks has the layers are stratified structure. The thickness and the strata there's a various form to few millimeter to several meter. So this rock are also called to stratified rock. And generally these rocks has some types of fossil between their strata. There is the most important there are fossils. And the fossil is a solid parts of the impressions of prehistoric as animal and plant embodied in the strip of sedimentary rock. Sedimentary rocks are widely spread on the earth surface, but is a slowly dipped. The invisible rock is the particles are first broken from rock and then transported by the running water. The ocean currents is a glacier as even by wind from one place to another, and the process by which a rock of forming material is let it down to is called sedimentation. Yeah, depositions. It may shatter in the clamor is a water is a lake or ocean at the place where to the transporting agent has no longer enough energy to carry them to the further. And this is a identify is a riverines as a lost streams and formed by lake. The glacier and the lowlands is a formed by the wind and sedimentary rock with a reference to the is a deposition near to the river, lake and glaciers are dissolved respectively. There is the most important here. The sedimentary are often loose is a unconsolidated, a soft rock material in the beginning like a sand and the clay. But in the course of time, they get a hardened to be a compact materials by excessive as a pressure and cementation from a cementary rock. This deposition of cement in there is a beginning in a generally horizontal, but it may be get a tilted after what due to the movement in their earth crust. And sandstone is a shale, is a limestone and dolomite are example of cementary rock. The sediment is get stored by there is a transporting agent, and sediment is a different size may be get bonded by the cementing a material under suitable condition. Conglomerate is on the example of such as sedimentary rock. There is the most important, this types of formation of consolidated is a material is termed to the mechanically is formed as sedimentary rock. The consolidation are organic matter derived from the plant and animal from the sedimentary rock of organic origin. Coal and limestone are organic sedimentary rock, and the sedimentary may be also reserved from the chemical reaction and direct respirations of mineral from their dissolution in water may be give rise to the sedimentary rock of is a chemical origin, and gypsum rock is a salt and nitrate is example of such a sedimentary rock. There is a most important example gypsum and rock salt. There is a hills fault, it is a mountain of the world like Himalaya and the etc. There is a made of the sedimentary rock. The Himalaya is made by the sedimentary rock. All the alluvials is a deposit of the world are also due to the sedimentary as a accumulations, and the all rivers are the best scenes, particularly there is a plain and deltas. As the Gangetic plain is Ganga, Brahmaputra, Delta and good is example of sedimentary accumulation. And the most factor here are in the box, sedimentary rock are formed by successive deposition of sedimentation. The sediment and this is a rock have to layer a structure, and therefore they are also known as a sediment filled rock. The fossil is a solid part or impression of the prehistoric and animal and plant embedded to sedimentary rock is which they are where there is the most important. यहाँ पर जो हमारे समक्ष आया है अवसादी शैल है। देखिए अवसादी चट्टानों में क्या खासियत होती है, इस शैल की संरचना जो है अवसादी के निरंतर जमाव से ही होती है, और यह अवसाद किसी भी जो है पर्वतीय शैल अग्नेय और उपांतरीय और या अवसादी शैलों के जो है अप्रदित मलबा हो सकता है। अवसादों का जमाव परतों के रूप में होती है, और इसलिए इन शैलों को जो है पत्रदार शैल भी कहा जाता है। यानी अगर देखा जाए तो अवसादी शैलों का जो होता है धीरे धीरे जमाव होती है, यानी एक परत बाई परत चढ़ती रहती है, इसलिए इसको पत्रदार शैल भी कहते हैं।
और इन शैलों की जो मोटाई है कुछ मिमी से लेकर कई मीटर तक भी हो सकती है, यानी एमएम से लेके जो है मीटर तक भी हो सकता है, ये बहुत बड़ी बात है। और इस शैलों की परतों के बीच में जीवाश्म भी मिलते हैं, यानी देखा जाए तो इस परत में काफ़ी जीवाश्म मिलते हैं, यानी फॉसिल फ्यूल मिलते हैं जो लाखों साल पहले जीव जंतु मर गए थे, विघटित हो गए थे, तो इससे जीवाश्म बन गए थे। जीवाश्म जो है प्रागैतिहासिक काल के पशु और पौधों के अवशेष के रूप में होते हैं, और यह अवशेष अवसायी शैलों की परतों में दबकर भार बढ़ने के कारण जो है ठोस रूप धारण कर लेती है। धरातल पर अधिकतर जो है अवसायी शैलों का विस्तार मिलती है, परंतु ये शैलें कम गहराई तक ही मिल पाती है। शैलों से पहले अनेकों कण टूटते हैं और फिर उन टूटे कणों के परिवहन के कारक बहता जल, समुद्री लहरें और हिमानी पवन आदि एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाते हैं। जब परिवहन के कारकों में इन कणों को ढोने की शक्ति में कमी आ जाती है तो ये समुद्री झील या नदी के शांत जल में अथवा अनंत उपयुक्त स्थानों पर जमाव हो जाता है। ढोकर लाए गए शैलों के कणों किसी स्थान पर जमा होने की प्रक्रिया को ही अवसाधन या निक्षेपण कहते हैं, यानी कहीं इकट्ठा हो जाने की प्रक्रिया को जो है हम क्या कहते हैं, अवसाधन या निक्षेपण कहते हैं। अवसादी शैलों का नाम जो है अवसाद ढोने वाली कारकों और उनके जमाव स्थलों के संदर्भ में रखा गया है, जैसे कि नदी नदीकृत शैल, झील सरोवर शैल, समुद्री समकृत शैल और मरुस्थल पवनकृत शैल, हिमानी जो है हिमकृत शैल आदि इसके अंतर्गत आता है, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट बात यहाँ आती है। अवसादी प्राय जो है बारीक कणों से निर्मित मुलायम परत होती है, यानी अवसाद का मतलब यही होता है दोस्तों कि ये बहुत ही मुलायम परत होती है। आरंभ में ये बालू मिट्टी के रूप में होती है और कालांतर में यही पदार्थ भारी दबाव के कारण जो है संयुक्त रूप धारण कर ठोस बन जाती है, यानी पहले बालू के रूप में होती है, यानी रेत जैसी होती है, लेकिन बाद में जो होता है ये काफ़ी ठोस बन जाती है और अवसादी शैलों का निर्माण करते हैं। आरंभ में अवसादी शैलों का जो है जमाव क्षैतिज रूप में होती है, बाद में चलकर ये भूपट्टी में हुए हलचलों के कारण जो है झुकाव पैदा हो जाती है। बलुआ पत्थर शैल और चूना पत्थर और जो है डोलोमाइट्स अवसादी शैल के कुछ एग्जाम्पल हैं, यानी बलुआ पत्थर शैल, चूना पत्थर और डोलोमाइट अवसादी शैलों के कुछ एग्जाम्पल हैं। परिवहन के विभिन्न कारक जैसे बहता जल, पवन और हिमानी अवसादों से अलग अलग आकारों में बांटते रहते हैं। विभिन्न आकार के अवसाद जो अनुकूल परिस्थिति पाकर एक दूसरे से जुड़ जाते हैं। कंगलोमेरेट इस प्रकार के अवसादी शैलों का एक उदाहरण है और इस प्रकार की प्रक्रिया से बनी शैलों की भौतिक अवसादी शैल भी कहते हैं। पेड़ पौधे अथवा जानवरों से प्राप्त जैवीय पदार्थ को एकीकरण से बनी अवसादी शैलें जैविक मूल की शैल होती है। कोयला और चूना पत्थर जैविक मूल की अवसादी शैलों के अंतर्गत ही आता है। अवसादों की संरचना जो है रासायनिक प्रक्रिया से भी संभव है। जल अपनी घुलन प्रक्रिया के द्वारा शैलों से बहुत सारे रासायनिक तत्व ग्रहण कर अवसाद के रूप में जमा कर जाते हैं और यही अवसाद जो कालांतर में शैल बन जाता है, जैसे सेंग नमक, जिप्सम, सोडा आदि सब इसी प्रकार के शैलों के कुछ एग्जाम्पल हैं। कहते हैं संसार के जो विशाल काय बलित पर्वत जैसे हिमालय, एंडीज आदि की रचना शैलों से हुई है। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि कहते हैं विशाल काय बलित पर्वत जैसे हिमालय और एडीज जो है शैल चट्टानों से ही निर्मित हुए हैं। संसार के सभी जलोद निक्षेप से अवसादों की एकत्र के रूप में हैं। अंत सभी नदियां जो है द्रोणीय विशेषकर उनके पदार्थ और डेल्टा अवसादों के जमाव से बनते हैं। इनमें से जो है सिंधी गंगा मैदान और जो है गंगा ब्रह्मपुत्र का डेल्टा सबसे उत्तम उदाहरण में से एक माना जा सकता है। कहते हैं अगर हम कुछ फैक्ट की बात करें तो इंपॉर्टेंट बात यही आता है कि अवसादी शैलों की रचना जो है अवसादों के एक से ऊपर एक जमाव होने के परिवर्तन स्वरूप हुआ है और इन शैलों में परतें होती ही है, अंत इन परतदार भी कहते हैं, यानी अवसादी शैलों की रचना अवसादों के एक से ऊपर एक जमाव होने के परिणाम स्वरूप होती है और इन शैलों में जो है परतें होती है, अंततः इन्हें परतदार शैली भी कहते हैं। जीवाश्म में जो है प्रागैतिहासिक काल के पेड़ पौधे अथवा पशुओं के अवशेष है जो अवसादी शैलियों की परतों के बीच में दबकर ठोस रूप धारण कर चुके हैं।